नॉर्मल चीजें जो माइक्रोस्कोप के अंदर कितनी खतरनाक दिखती हैं। सबसे पहले ये जो खतरनाक सा हथियार लग रहा है, क्या आप मुझे बता सकते हो कि ये क्या चीज है? वेल, ये आपका ही बाल है, सर का, जो कि बीच में से टूटने के बाद माइक्रोस्कोप से कुछ ऐसा दिखता है। नेक्स्ट, माइक्रोस्कोप से टॉयलेट पेपर देखने पर कुछ ऐसा दिखता है। देखकर ही लग रहा है कि अगर इससे गलती से पहुंच लिया तो जख्मी कर देगा। ये तो इससे तो पिचकारी मस्त है यार अपनी। नेक्स्ट, ये कोई कारून का खजाना नहीं है, एक्चुअल में ये रेगिस्तान के रेत के बहुत छोटे पार्टिकल्स हैं जो सिर्फ माइक्रोस्कोप से दिखते हैं। हाँ, अगर ये बड़े होते तो किसी खजाने से कम भी नहीं लगते। नेक्स्ट, शार्क के नुकीले दांतों से डर तो लगता ही है, लेकिन जब शार्क की खाल को माइक्रोस्कोप से देखा गया तो खाल से भी डर लगने लगा। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि टच होते ही खून ही निकाल